अस्सलामुअलैकुम, मे पीस बी अपॉन यू। यू आर वॉचिंग देवनार डायरीज़ और मैं एक नए वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप सब बखैर होंगे और हर बार की तरह इस बार भी आपके लिए बहुत ही बेहतरीन चीज़ लाया हूँ। तोतापारी में माशाल्लाह से हाइट देखिए, बकरे का फ्रेम देखिए और ये बहुत ही बेहतरीन चीज़ अवेलेबल है फॉर सेल। हैंडसम गोट फार्म, जूनागढ़, गुजरात। आरिफ भाई, जैसा कि आप जानते हैं 8128017017 आरिफ भाई का नंबर है। वीडियो और डिस्क्रिप्शन में मैंने डाल दिया है। इसके अलावा इस वीडियो के टाइटल में जो नंबर है, जब भी आप इस बकरे के लिए आरिफ भाई को कांटेक्ट करें तो वो नंबर मेंशन कीजिएगा, ताकि आरिफ भाई को समझने में प्रॉब्लम ना हो कि आप कौन से बकरों की वीडियो या इन्फॉर्मेशन जानना चाहते हैं उनसे। तो जैसा मैंने बताया, तोतापारी नस्ल का बकरा है। वीडियो पूरी एंड तक देखिएगा, बकरे की डिटेल्स बताऊंगा इंशाल्लाह। और हाइट, फ्रेम, तंदुरुस्ती माशाल्लाह से इसकी हाइट जो है 40 की हाइट है, बहुत ही बेहतरीन हाइट है जैसा आप देख रहे हैं वीडियो में। इसके अलावा इसका 70 प्लस वेट है और जो है ये अभी 6 दांत पे है। तो जैसा मैंने बताया 6 दांत, 40 प्लस हाइट, 70 प्लस वेट और बहुत ही बेहतरीन फ्रेम क्वालिटी और काफ़ी लचक वाला। तोतापारी में यूजुअली ऐसा देखने नहीं मिलता है। तो बहुत ही बेहतरीन चीज़। जो भी भाई इंटरेस्टेड है जल्द से जल्द आरिफ भाई को कांटेक्ट कीजिए। इसके अलावा आप अपना बकरों का वीडियो डालना चाहते हैं फॉर सेल, फॉर शो, या आपका फार्म कवर करना चाहते हैं, या लाइफ स्टॉक या गोट फार्मिंग से रिलेटेड कोई भी चीज़ अपलोड करना चाहते हैं मेरे चैनल पे, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर है, आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए ताकि आपको नए और अपकमिंग वीडियो की नोटिफिकेशन मिलते रहे। अंटिल देन, पीस। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।